हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे। मैं भी अच्छी हूँ, मस्त होंगे। तो मैं नहा वहा के रेडी हो गई हूँ। नहा कैसा लग रही हूँ? अच्छी लग रही हूँ। तो एक भी कमेंट में लिखकर ज़रूर बता देना कि हम कैसी लग रही हूँ। ठीक है। ये मेरे पापा जी के, ससुर जी के पैर टूट गया है। जा रही हूँ बेतिया दवाई कराने। वहाँ पर आ रहे हैं मेरे ससुर जी, रुकिए हम दिखा रहे हैं। वहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सुख गया है। यहीं पैर टूटा है, यहीं पर पैर टूट गया है। जा रहे हैं दवाई कराने के लिए। बहुत आज 3 दिन हो गए पैर टूटने के लिए। ठीक है, तो जा रही हूँ दवाई कराने। ठीक है। हमने कल नहीं है तो इसी यहाँ पर हम यहाँ पर नहाते हैं। हम यहाँ पर पानी भर के यहाँ पर नहा लेते हैं। ठीक है। मैं क्या करूँ, बहुत मजबूरी है। ये घर बना है, सरकारी फंड है, सरकार पैसा दिया है तो घर बनाने के लिए तो बनाया है। ठीक है। तो देख सकते हैं सीढ़ी घर बन गया है। यहाँ पर सीढ़ी पर गुमटी नहीं चढ़ा है। सब बारिश बरसता है, सब यहाँ पर पानी लग जाते हैं। सब आप लोग से मैं क्या कहूँ, वहाँ सब पानी लग जाता है। पानी के मारे सब अथी हो जाते हैं। आप लोग से फ्रेंड मैं क्या कहूँ, मैं बहुत गरीब हूँ। मैं आपसे क्या कहूँ, मेरे पास पैसा नहीं है। ठीक है जी, मैं उतना सब दिखा जमीन ढेर नहीं है जो कल आने के लिए, तो दूसरा के लिए कल पर पानी भरते हैं। क्या करूँ, इसीलिए लेट हो गया है। सुबह नहीं नहाया धोया है। ठीक है। मैं आप लोग से मैं क्या कहूँ फ्रेंड, जा रहे हैं पापा जी के लिए कर बेतिया दवाई कराने के लिए। उसका पैर टूट गया है। कल जा रहे हैं चौक पर पापा जी, तो उसी सड़क से जा रहे हैं तो एक मोटरसाइकिल वाला आया, उस ठोकर मार दिया, चले गए। तब जा रहे हैं खाना खाने के लिए। देखो हमारा घर है, क्या बनाए, सब्जी नहीं था तो इसमें दाल बना लिया है, इसमें चावल बनाया है। सब्जी नहीं था, पैसा नहीं है मेरे पास, तो क्या करूँ। मार्चा के चोखा हेलो फ्रेंड, मार्चा के चोखा बनाया है। क्या करूँ, चटनी जानते हैं, वहाँ चटनी है, दाल भात चटनी बनाए हमारा घर पर। क्या करूँ, बहुत मजबूरी हो गया है। आप लोग सपोर्ट करेंगे, लाइक करेंगे तब न हम पैसा आएगा तब न। मैं मजबूरी के पाके वीडियो बना रही हूँ। आप लोग से मैं क्या करूँ, मेरे लोग हालत देखते हैं तो कहते हैं जो बहुत गरीब है। आप बनाइए, आप फ्रेंड लोग सपोर्ट करेंगे, भैया और चाचा और चाची लोग, दीदी सबके सपोर्ट करेंगे। ठीक है। जा रही हूँ। कल तो बाबू के दवाई करा के लाए हूँ, तो देखो वहाँ पर बाबू सो गया है। यहाँ पर बाबू सोया है। यहाँ पर कल दवाई करा के लाया है बाबू के, तो बाबू सो गया है। ठीक है फ्रेंड, ढेर बाती आएंगे तो लेट हो जाएगा। पापा जी जा रहे हैं, जाने में खाना खा के अब जा रहे हैं। नमस्कार।